कहाँ से आए हैं? सोमेंद्र सिंह परस्ते। हाँ जी सर, मैं इंदौर से हूँ। हाँ। हाँ, मुझे मतलब ग्राउंड पे गिरने की वजह से फॉल ऑन ग्राउंड ये रोटेटर कफ इंजरी हुआ था। हाँ। तो मतलब 20 डेज़ के ट्रीटमेंट में ठीक हो गया था। ठीक है, यहाँ आने से पहले आपने कहाँ इलाज कराया था? सर क्यों मतलब ऐसे डॉक्टर को दिखाया था नॉर्मली। ओके, ठीक है। तो आपका ठीक है, सेटिस्फाइड हैं आप ट्रीटमेंट से? यस सर। ठीक है, और अभी क्या परेशानी थी आपको? अभी सर मसल हो गया था सर। हाँ, ठीक है। अभी ओवरऑल आप सेटिस्फाइड हैं ट्रीटमेंट से? यस सर। सभी चीज़ें आप एक्टिविटीज़ कर सकते हैं अभी? हाँ सर। ठीक है, और कुछ आप रिव्यूज़ कुछ बोलना चाहें? सर अच्छा लगा मुझे यहाँ के। ठीक है, जी सर। ओके, थैंक